वेलकम दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं पोहा आलू के पकौड़े। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए अब शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं उबले हुए आलू, इसकी स्किन हमने हटा दी है। ये पोहा है, थोड़ा हमने पोहा लिया है। इसमें डालने के लिए थोड़ी धनिया चॉप की हुई, 4-5 हरी मिर्चें चॉप, एक छोटा टमाटर चॉप, एक टुकड़ा हमने नींबू का लिया है और एक प्याज चॉप की हुई ली है। पोहे को हम सबसे पहले धुल लेंगे। इसमें इस तरह से पानी डाल के 2-3 बार हम इसे धुल लेंगे। इस तरह से करके हम इसका पानी निकाल देंगे। इसी तरह से हम 2-3 बार इसको धुल लेंगे। हमने धुल लिया है इसको इस तरह से। अब आलू हम फोड़ लेंगे सारे इस तरह से दबा के। अब इसमें हम डालेंगे पोहे। प्याज, टमाटर, हरी मिर्चें और धनिया। इसी के साथ हम थोड़ी हल्दी पाउडर थोड़ा डालेंगे। नींबू भी इसमें डाल दे रहे हैं। ½ टीस्पून हमने हल्दी पाउडर डाला है इसमें। 1 टीस्पून हम इसमें नमक डालेंगे। टेस्ट के हिसाब से नमक पड़ेगा, अगर कम ज़्यादा हो। अगर कम हो तो इसमें और नमक डालें। अब सारी चीज़ें हम एक साथ मैश कर लेंगे। हमने मैश कर लिया। अब इसके हम पकौड़े बना लेंगे। अच्छे से मैश हो चुका है। इस तरह से हम पकौड़े बनाएंगे। हल्के हाथों से दबा दबा कर हल्का सा इसे प्रेस करेंगे। अब इस तरह से सारे पकौड़े हम बना लेंगे। सर्दियों में आलू की चीज़ें अच्छी लगती हैं और आलू नहीं होती हैं तो उसकी कोई भी चीज़ बनाइए, बहुत अच्छी होती है। हमने इसमें रिफाइंड ऑयल डाला है। हमारा ऑयल गर्म हो गया था। हमने इसमें पकोड़े डाल दिए हैं। अब सारे पकोड़े हम इसमें डाल देंगे। हमने फ्लेम फुल रखी है। इसे फुल ही फ्लेम पर तलना अच्छा होता है, क्योंकि ये आलू है, इसके अंदर आलू पड़ी हुई है। अगर हम कम फ्लेम करेंगे तो आलू बिखर जाएगी। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो रहा है। हल्का ब्राउन हो गया है। अब इसको हम एक साइड से पलट देंगे। एक साइड का पूरी तरह से ब्राउन हो चुका है। अब इस तरह से हम सारे पलट देंगे दूसरी साइड के लिए, ताकि दूसरी साइड का भी अच्छे से ब्राउन हो जाए।
बहुत अच्छे से हमारे पकोड़े ब्राउन हो गए हैं। आप देख सकते हैं बहुत प्यारा कलर लग रहा है। इसी तरह से ये तले जाएंगे। जब भी आप बनाएं तो फ्लेम फुल ही रखें, कम फ्लेम पर इसको ना तलें। आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर है इसका। रेड सॉस के साथ ये पकोड़े बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत मज़ेदार लगते हैं। आप चाय के साथ, शाम की चाय के साथ या सुबह की चाय के साथ इसको खा सकते हैं। चाय के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बनाकर एक बार ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।